हेलो एवरीवन, वेलकम बैक माय चैनल। मैं हूँ कृष्णा। कैसे हो आप सब लोग? अभी वियाना की क्लास ख़त्म हुई, फिर सोचा चलो आपसे बात करते हैं। तो अभी तो धीरे धीरे लॉकडाउन ओपन होने लगा है। तो कभी भी इनकी भी ये भी अब तक घर बैठे ही काम कर रहे थे, तो कभी भी इसको भी ऑफिस जाना पड़ेगा। अभी तो धीरे धीरे खुल रहा है, पूरा नहीं खुला है, कोई कोई दुकान को परमिशन मिली है ओपन होने की। इंडिया में भी वैसे ही है कि यार्ड वगैरह वो खुलने लगे हैं, कोई दुकान, स्टेशनरी की दुकान। तो इधर भी धीरे धीरे ऐसे ही होता है। तो लॉकडाउन खुले तो भी डर है और खुले तो भी अच्छा भी है, क्योंकि हम परेशान हो गए थे सामान के बिना। और खुल जाए तो कोरोना का डर भी रहेगा। तो अब वो भी मुश्किल है, जब तक कोरोना ख़त्म ना हो तब तक हमें डर कर रहना पड़ेगा, क्योंकि कोरोना ऐसा ही है जो हम बिंदास बाहर निकलने लगे तो डर भी लगता है, हम नहीं निकल सकते बिंदास। तो कोरोना से थोड़ा डरना भी चाहिए। तो और मैं आज पोहा खाने को सबको मन है, तो मैं अनियन पोहा बनाती हूँ। तो अनियन पोहा कैसे बनते हैं तो चलो देखते हैं। अब हम इसमें से राई तड़कने लगी है, अब डालूंगी हींग और अब अनियन का तड़का लगाऊंगी, अनियन और अदरक। मुझे ये सिंपल ही बनाने हैं, इसीलिए मैं और कुछ नहीं डालती, लहसुन भी नहीं डालूंगी, सिर्फ अनियन ही डालूंगी कि अनियन पोहा है इसीलिए। इसको थोड़ी कुछ देर पकने देनी चाहिए। ज़्यादा इसका कलर ट्रांसपेरेंट हो जाए, ब्राउन हो जाए, उतनी देर हम अनियन को पकने देंगे।
आप चाहे तो इसमें हरी मिर्च डाल सकते हो, मैं नहीं डालूँगी। हरी मिर्च अच्छी लगती है थोड़ा सा स्पाइसी, क्योंकि इसमें लाल मिर्च नहीं पड़ेगी ना, इसीलिए हरी मिर्च थोड़ा तीखा पसंद करते हो तो वो उनका टेस्ट अच्छा आता है। मेरे लिए, मैं वियाना के लिए नहीं डालती, नहीं तो हमारा होता तो थोड़ी सी डाल देती। हम थोड़ा तीखा खाते हैं, इतना ज़्यादा तो नहीं खाते हम भी। इसका कलर अब चेंज होने लगा है, इसका मतलब ये अनियन पक गई। कच्ची अनियन भी अच्छी नहीं लगेगी, इसको पकने अच्छे से पकने देना चाहिए और घुमाना भी चाहिए, नहीं तो ये जल जाएगी, इसलिए इसको घुमाते रहना चाहिए। अब हमारी अनियन पक गई, हम पोहा डालेंगे इसमें। इसमें मैंने हल्दी और नमक ही डाला है, पोहा डाल के हल्दी और नमक डाला है। इसमें मैंने हल्दी और नमक ही डाला है, पोहा डाल के हल्दी और नमक डाला है। हम डालेंगे इसमें लेमन, आधा ही लेमन डालूंगी मैं, ज़्यादा नहीं डालूंगी क्योंकि इतने नहीं है ना, इसीलिए। और मैंने एक टमाटर भी डाला क्योंकि तड़के में डालना भूल गई थी, तो ऊपर से डाल दिया। और धनिया पत्ता डालूंगी। सब मिक्स कर लेंगे। बस ये मिक्स हो गया, अब बन गया हमारा पोहा। पोहा बन के हमारा रेडी हो गया। इतनी बड़ी हो गई, ये नई नई डाली आई है, ये देखो अच्छी है, ये नई डाली आई, इतने दिनों में इतनी हो गई, अच्छा है ना। अब इसको इस तरह से बांध दूंगी मैं। तो गाइज इस वीडियो को मैं अभी यहीं पर एंड करती हूँ। गुड नाइट, स्वीट ड्रीम। मेरी चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना। थैंक यू।